कोंकाला दर्रा लद्दाख और तिब्बत के बीच एक ऐसी रहस्यमयी जगह है जहां कहा जाता है कि एलियन यानी परग्रही अक्सर आते जाते हैं। स्थानीय लोग बताते हैं कि उन्होंने यहां आसमान में अजीबोगरीब रोशनियां देखी हैं। क्या ये सचमुच परग्रही हैं या फिर कोई राज छुपा हुआ है? महाराष्ट्र की लोनार झील, जो एक उल्का पिंड की टक्कर से बनी और इसमें मौजूद पानी के रसायन आज तक वैज्ञानिकों के लिए एक पहेली बने हुए हैं। और रूपकुंड झील, जहां की बर्फ पिघलते ही सैकड़ों कंकाल दिखाई देते हैं। ये कंकाल यहां कैसे आए, इसका रहस्य आज तक अनसुलझा है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम आपको भारत के और भी अनदेखे अनसुने रहस्यों से रूबरू कराते रहें। अगली बार मिलते हैं एक नए रहस्य के साथ।